आप सभी को राधे राधे। भाई सब लोग जो है चैलेंज एक्सेप्ट कर रहे हैं 75-30 डेज का जिम का वर्कआउट का। लेकिन मेरा चैलेंज जो है बहुत सिंपल सा है। जगते ही सिर्फ एक कटोरा बाजरा लेके आना है, छत पे जाना है और छत पे जाके उसको डाल देना है। मैंने ये सब स्टार्ट किया। वैसे तो मैं पहले भी करता था ये सब, लेकिन कभी कभी गैप हो जाता था बीच में। तो मैंने अब इसको रेगुलरली स्टार्ट किया। 30 डेज का चैलेंज मैंने इसको लिया हुआ है, ताकि यार पक्षी कुछ खाएं। वो दाना डालूंगा तो पक्षी आते जरूर हैं। जब मैंने ये देखा ना कि जब कोई पक्षी आता है और मेरी वजह से उसका कोई पेट भर जाता है, तो भाई तुम यकीन नहीं मानोगे ना, इतना ज़्यादा सुकून मिला था मुझे जब ये देख के कि कोई चिड़िया आती है और उस दाने को खाती है यार। तो मैंने उसको तुरंत एक्सेप्ट किया कि मैं भाई अब ये कंटिन्यू करने वाला हूँ। आप सब भाइयों का सपोर्ट चाहिए और प्यार चाहिए कि ये सब मैं कंटिन्यू करूँ। आपको कैसा लग रहा है? ठीक है।